कराची में बारिश से अहम सड़कें धंस गई हैं। शहर में हादसा बढ़ गए हैं। कराची में बारिश से जहां जानी व माली नुकसानात हुए हैं, वहां शहर की शाहराएं भी शदीद मुतासर हुई हैं। हालिया बारिश के बाद शहर में कई मरकजी शाहराओं के साथ मोहल्लों और गलियों की सड़कों पर गड्ढे पड़ गए हैं, जो हादसात का बाइस बन रहे हैं। आयशा मंजिल से करीमाबाद की जानब जाने वाली सड़क कई जगह से धंस गई है। अजीजाबाद ब्लॉक 8 से कस्टम कॉम्प्लेक्स की जानब जाने वाली लियाकत अली सड़क पर भी गड्ढे पड़ गए हैं, जबकि सोल्जर बाजार की सड़क पर ताहाल बारिश का पानी जमा है। इसी तरह गुरुमंदिर, सदर मोड़, मलिर कैंट रोड और कयूमाबाद चौरंगी समेत शाहराएं टूट फूट का शिकार हो चुकी हैं। बारिश से मुतासर शाहराओं पर हादसात की शरह बढ़ गई है। शहरियों ने मुताल्लिका महकमों से बारिश से मुतासरा सड़कों की फौरी मरम्मत के लिए मुतासर इक़दाम करने का मुतालबा किया। बाबरा खान, न्यूज़ मिरर, कराची।